अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। आज जो है हमारा एक जो सराय थरपारकर का जो मशहूर है जो मालिश वाला है, जिसको हम इधर जो है उस्ताद मेवे के नाम से बुलाते हैं। तो ये जो है उस्ताद की जो है एक सर की जो है नवज़ जो है वो लचक पड़ी हुई है, तो वो उतार रहा है। तो ये आप देख सकते हैं किस तरीके से जो है उस्ताद मेवा वो मालिश कर रहा है। एड़ो तेल तमन्ना साहब चोरी को ये टेडी ना लेडीज हथा वाला जोर मर्द वाला न चढ़िया बतन देखी तो मान जो संभाले ले ये ना तू लेडीज जोर असल लेडीज हां शाबाश लेडीज जोर जितने भी हम तो बढ़ता ही ना चाह पीस पेल की चाह पीस रोटी पकाई रोटी दिखाया ए ओ चंदन ओ चंदन इना हूं टाइम गया ओ पुटिया मेवे ना चाय पियार वीआईपी थ लोग हुजूर खत्म नहीं हो। क्या क्या मानो मंज चे बुबार जी आओ। ओ हां आई लगी ना आई हेठो मता जाए मेरा हाथ से सही तो सुधरा। तो अब सो है ये जो मरीज है उसको उल्टा करने वाला है। अगर खोला की कर आस्ते लेडीज जोर अच्छा लेडीज अंगूठे में लेडीज आए ओ लेडीज जोर लेडीज आय हाय लेडीज जोर नवरत्न तेल भी आएगी ये मैं हर तेल में डालता अल्लाह कितना ये पता घणे रुपए ना वो पता ओ थोड़ी ठंडी ओ हां अरे ओ कारा तो करो जाओ करा कोना सा पहला पीरी में भर दिया है हां कोना सा पहला पीरी में भर दिया है अरे गिट उस्ताद दर्द में सो रहा है नहीं। दर्द बहुत हो रहा है अच्छा माल की ना भाई हाँ माल लश लगो क्या कमला है तो हमने सही है भले मजो ले यहाँ नहीं जाए मेरे तो ऐसा मार भी वखाण करेगा का खातो जगो देखण रा बेदाई अरे होता अरे हथ लेडीज हो बस लेडीज हथ जोर भले जितो भी दे
विष्णु ठीक दे यार विष्णु ने ना हो गयो ही वो ना आज शाम रो जो मैं तैयार कर के जाऊं शूटिंग रे आला क्या रही है और साईं जो कैमरामैन आवन लोगों ने मगरा अरे गाय ना अस्ते लेडीज साईं रेडी कर रहे हैं अब लेडीज और लेडीज लेडीज हथा दा चरिया ओ और मिनकी रात जेके वंदा नरम नरम हुआ आई एम सॉरी I am sorry to disturb you. I am sorry. हाँ, ओ हाँ, ये ladies हो रही है, ये ladies हो रहा है, कर, हाँ, उठ ठीक है उस्ताद बिल्कुल जो है अब हल्का हल्का मूड जो है वो तैयार हो चुका है। अब जो है उस्ताद के जो है पाँव में से जो है वो ये जो है मालिश करके फिर जो है कड़के निकालेगा। चाय या ना मेवे ना पिया, चाय पिया मेवे की चाय पिया। मुझे टिकटॉक मोड़ा उठेगी तो आस्ते आस्ते लेडीज और एवा लेडीज और यार पुराना संगति को बुद्धारो कसम पुराना हाँ तू जब जुल्म की तो करे तू लेडीज और लेडीज और हाँ लेडीज और भले आस्ते आस्ते बच्चे बच्चे पर का पेरी मना की तो नफरत नफे नहीं तो खोले पछे तू मना भले मना ट्रैक्टर मते वाई दे पर फिलहाल मना जो कोन है ओ छगो नजर था ओ दूर गयो ओ ए, ताकत भेण गई छगे में हिन का पुछ वजन एतरो हुंदो खुदा को तो मुते टिपा दींदो बाका चढ़े कुछ ही कोन थींदो छगो जोर लगाइंदो पूरा जोर दींदो मना कदे मु रड न कई हाणे ई मसलो अलाए छाए हाणे त मना पीरी भी कोने एतरी ए पीरी कोने यार अपनी उम्र है 35 साल को पीरी है पीरी तो हां नशे पूरा कर दिया वा हाँ नशा यार जे छड्या है तदी जाए कुछ देखण जड़ा थे याद है ना काल जान में अध किलो घी माने टूगे में पियो तो कोई जोए ना बिया में भेड़ा खा पिए जरो वो ना मवानी टुंड दियोड़ा वो उवा में झल पर में यार बीजो है घी हां यार घी आप बीजो होसा न रखियो नहीं ये मैं वो ठप्पा है भी मीना भरे रखियो था मी है भरे रखियो अरे मिस्रो रखो ओ हूं खाली करे ओ में खाली करे हालांकि घी अजब तू मना किलो दे पिए जरी हां घी अजब किलो दे पिए जरी घी जी को बीजी से हां घी पर घी घी गाओ तो गाओ अरे खड़ी खारी बाकी बकरियां रो न रिटारो ने भेड़ो माए घरे जाम पियो खुदारो जाम पियो फिर के अंदर बना देखो तो मक्खन पियो दिल्ले को नहीं कहे बना अच्छो मक्खन तो मक्खन कैफे थर गड़ो लिखेला पीलो वेड़ो मक्खन होंदो बना हां तेमे भटे जो जो गे मक्खन लेडीज ओ ऐश है पीवर वो भटे वाली ताकत वाली बात छगो बाकायदे छगे में आऊं चवंदो वजन न हुंदो तने 100 किलो का मथे हुंदो बाकायदे लत्तू मुके हणदो एडा ओडा जोर दींदो पर मुके कदे कुछ ही कोन थियो हाणे चो त कदे मालिश हाणे मेरिया है तू कदी आइस में ना मालिश करे बना जो को जातो जाए टपड़ पुराना थे क्या ग्रीस ब्रीस देणो पासे संगत पर नहीं रखी है